हे फ्रेंड्स, मैं अरुणिमा हूँ। आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास 3 का EVS चैप्टर 2 एनिमल लाइफ एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स। We learned about pet, wild and domestic animals. How do animals breathe? How do animals move? Animal food, reptiles, insects and worms. Activity: write your pet's name and birthday. Or if you don't have a pet, would you like to have a pet? Write the type of pet: cat, dog, rabbit, parrot, etc. तो आप यहाँ पे नेम लिख सकते हैं, यहाँ पे बर्थडे लिखना अगर आप कभी तो अपना पेट का बर्थडे मनाना चाहेंगे ना, तो आप बर्थडे लिख सकते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट, टाइप ऑफ पेट हम लोग यहाँ पे लिखेंगे और यहाँ पे आपको इस स्पेस में क्या बनाना है, अपना पेट का फोटोग्राफ चिपकाना है, ठीक है। या फिर आप बना सकते हैं अपना पेट जो आप चाहते हैं। तो चलिए पढ़ना अब स्टार्ट करते हैं। All living things start their life as a baby and grow with time. They live for a number of years. The living world is full of wonderful creatures. It has plants, animals, insects, worms, birds and humans. These are all living things. All living things move, grow, breathe and reproduce. Animals form a very important part of the living world. Activity: draw the homes of the animal shown in the boxes below. Cat, कैट का कैनल बना लीजिएगा। डॉग का भी आप कैनल बना लीजिएगा, ठीक है। स्क्विरल का एक ट्री होता है ना, ट्री होता है, उसमें होल रहता है, उसी में रहता है स्क्विरल। और मंकीज ट्री, स्क्विरल और मंकीज का सेम ही है, बट स्क्विरल होल में रहता है ट्री का और मंकी रहता है ट्रीज पर। देखते हैं ना, वो लोग झूलता है पेड़ पर। Next, introduction. Different types of animals are found on earth. Some are big and some are small. They live in different surroundings and have different eating habits. Activity: name the following animal. You may use the clue to get a hint. It gives us milk and rhymes with boat. बोट का राइमिंग वर्ड क्या हो सकता है, जो हम लोग को दूध देती है और बोट से राइम होता है उसका नाम। तो क्या होना चाहिए? बोट, गोट, गोट बकरी, ओके, गोट। नेक्स्ट, मैन्स बेस्ट फ्रेंड एंड राइम्स विथ फॉग। फॉग, डॉग, डॉग जो होता है ना, मैन का मतलब जो ह्यूमन बीइंग्स हैं, उन लोग का हम लोग का बेस्ट फ्रेंड होता है डॉग। और फॉग से राइम भी करता है, फॉग, डॉग, ओके, डॉग। नेक्स्ट, it has a stripes on its body and rhymes with fiber. फाइबर से क्या राइम करता है? टाइगर, है ना। स्ट्राइप्स रहता है ना उसके शरीर पर। आप कभी जू गए होंगे तो देखे होंगे टाइगर को, ब्लैक और ऑरेंज रहता है ना स्ट्राइप्स, टाइगर।
Okay. Next, pet animals. Animals that live with us in our house and give us company are called pet animals. They love us and like to be with us. Some pet animals are cat, dog, squirrel, etc. Domestic animals. The animals which are seen near our house and can be kept in a house are called domestic animals, such as cat, cow, dog, goat, buffalo, etc. They help us in many ways. Next, wild animals. Animals which are big and live in forest are called wild animals, such as lion, tiger, giraffe, rhinoceros, camel, etc. They cannot be kept in a house. Next, did you know elephant is the largest land animal? Giraffe is the tallest land animal. Lion and tiger are big and wild animals. Tiger is our national animal. Squirrel, cat, rabbit, duck, rat, hen are small animals. Next, good to know. In a small animal like squirrel, rabbit and rat, their front teeth keep growing throughout their life. जो स्मॉल एनिमल होता है जैसे स्क्विरल, गिलहरी, खरगोश, चूहा और आदि, उनका जो फ्रंट टीथ होता है ना, देखे होंगे 2 गो उसका दांत होता है ना, वो बड़ा ही होते जाता है जब तक उनका लाइफ रहता है. ठीक है. To stop them from growing too long, they gnaw, means eat at fruits and nuts. जब हम लोग को रोकना होता है उसको बहुत बड़ा होने से, तो वो लोग क्या करते हैं, कुछ भी खा लेते. देखते हैं ना, रैट जो वो रैट होता है, चूहा, वो कुछ भी कुतुर देता है फट से, है ना. बैग भी कुतुर देता है, कपड़ा भी कुतुर देता है ना. तो उसको उसका दांत रोकना है, इसलिए वो सब कुछ खाते रहता है, चबाते रहता है. नट्स हार्ड होता है ना, नट्स वो भी खा लेता है वो, क्योंकि उसका जो टीथ होता है जो बड़ा होते जाता है, वो सब बहुत शार्प होता है. तो उससे उसका दांत जो होता है उसको कुछ नहीं होता है और वो नट्स भी खा लेता है. नेक्स्ट, हाउ डू एनिमल ब्रीथ? Animal breathe in oxygen present in the air. They take in oxygen by various methods. तो देखते हैं कैसे ब्रीथ करता है कुछ एनिमल्स. Grasshopper breathe air through air tubes present along the sides on its body. ठीक है. जो ग्रासहॉपर होता है ना, वो कैसे ब्रीथ करता है, वो उसके पास एयर ट्यूब्स होता है उसके बॉडी के साइड्स में. ठीक है. उससे ही वो ब्रीथ करता है. लैंड एनिमल लाइक लायन, टाइगर, काउ, बफेलो, हॉर्स एंड कैट हैव लंग्स टू ब्रीथ. हम लोग के पास भी लंग्स होता है ब्रीथ करने के लिए, है ना. लैंड एनिमल्स के पास almost all animals have lungs to breathe, है ना. Almost all land animals have lungs to breathe. लगभग में सारे एनिमल्स जो हैं उनके पास लंग्स होता है सांस लेने के लिए. नेक्स्ट, वाटर एनिमल लाइक फिश टेक
air dissolved in water through gills. ओके, जो फिश होता है ना, वो कैसे ब्रीथ करता है? वो तो पानी के अंदर रहता है, तो पानी के अंदर थोड़ी जाता है वो, पर वो लोग के पास गिल्स होता है, तो वो उससे सांस ले लेता है. नेक्स्ट, earthworm absorb air through their moist skin. इस लोग के पास कुछ भीगा भीगा सा स्किन होता है ना. अब अगर आप छुएंगे तो वो गुलगुल लगेगा. मान लेते हैं ये अर्थवर्म है, ठीक है, ये तो उसको आप छुएंगे ऐसे तो वो गुलगुल भी लगेगा थोड़ा, और कैसा लगेगा? भीगा भीगा सा है ना. तो वो उसी में एयर को अब्सॉर्ब कर लेता है. नेक्स्ट, knowledge beyond classroom. The living place and its surrounding environment where animals live is called habitat. Different animals live in different homes. Some animals live on land, some on trees, and some are found only in the mountains. ठीक है, तो यहाँ पे कुछ एनिमल्स दिए हुए हैं कि कौन एनिमल कहाँ रहता है. तो देखते हैं. A lion lives in a den. A mouse lives in a hole. A cow lives in a shed. A horse lives in a stable. A dog lives in a kennel. ठीक है, एक्सप्लोर, हम लोग को एक्सप्लोर करना है. ठीक है. Do all animals have legs? Do all animals have a tail? Name some animals that do not have a tail. हम लोग को कम से कम कोई 2 एनिमल बताना है जिसके पास टेल नहीं होता है. ठीक है, टेल. तो देखते हैं. फ्रॉग के पास होता है क्या टेल? आप देखे होंगे, नहीं होता है फ्रॉग. इसका एक एग्जाम्पल हो जाएगा फ्रॉग. नेक्स्ट हो सकता है स्नेक या फिर पैंडा. दोनों आप लिख लेते हैं यहाँ पे. पैंडा है ना, पैंडा के पास भी होता है, और स्नेक के पास भी होता है ना. नेक्स्ट, हाउ डू एनिमल मूव? Animal move from one place to another in search of food and shelter. Some animal walks, run and hop, and others crawl depending on their body size and structure. तो यहाँ पे कुछ एनिमल दिए हैं कैसे वो लोग चलता है, कैसे उड़ता है, कैसे कैसे मूव करता है. तो देखते हैं. Animals like tiger and cheetah run very fast because they have strong legs. Next, some animals such as rabbit and kangaroo hop to move around. ठीक है. Next, animals like a snake and lizard crawl on the ground. आप कहेंगे कि हाँ, स्नेक को तो देखें, लिम्स नहीं होता है, मतलब लेग्स नहीं होता है, पर लिजर्ड के पास होता है, तो वो तो चलता होगा ना. नहीं, पर वो ना अपने लेग्स से क्रॉल करता है, मतलब वो ना रेंगता है अपना लेग्स से. वो बहुत कम यूज़ करता है अपना लेग्स का. आप कितना देखे होंगे कि वो लोग पैर चला रहा है, लेकिन वो वैसे ही क्रॉल करता है. उसका क्रॉल करने का तरीका उस तरह का होता है. और स्नेक्स को आप देखे होंगे कहीं कि वो जिगजैग मैनर में रहता है ना. जिगजैग मैनर में वो क्रॉल करता है. यहाँ पे भी आप देख रहे हैं, है ना. ये यहाँ पे आप देख रहे हैं स्नेक का पिक्चर बना हुआ है और स्नेक नीचे लिखा हुआ है. नेक्स्ट, बर्ड्स फ्लाई फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. ठीक है, जो बर्ड्स होते हैं वो उड़ते हैं एक
जगह से दूसरे जगह तक। वो लोग बहुत कम उड़ते हैं, बहुत कम चलते हैं, है ना। कहीं पास जाना होगा तो वो चलते हैं। अगर कहीं कोई छत पर से इस छत पर से उस छत पर करना होगा तो वो चल के नहीं ना जाएंगे, क्योंकि ग्राउंड पर चलने में तो उनको बहुत देर लग जाएगा। इसलिए वो क्या करते हैं कि अपना फेदर्स का यूज़ करते हैं उड़ने के, ठीक है। वाटर एनिमल लाइक फिश स्विम इन वाटर। जो फिश होता है वाटर एनिमल, जैसे कि वाटर एनिमल जो होता है वो स्विम करता है ना, स्विम करता है वो है ना। नेक्स्ट, एनिमल लाइक फ्रॉग कैन लिव बोथ इन वाटर एंड ऑन द लैंड, है ना। फ्रॉग एक अम्फीबियन है। आप लोग टू क्लास में पढ़े होंगे, और यहाँ पे बताया गया है कि जो फ्रॉग होता है ना, वो वाटर में स्विम करता है, तैरता है, लेकिन जो ग्राउंड होता है मतलब ज़मीन पर, वो कूदता है, हॉप करता है। इस वीडियो में हम लोग यहीं तक पढ़ेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एनिमल फूड पढ़ेंगे। थैंक्स फॉर वाचिंग। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल।